हाय गाइस, मैं गोलू ब्रो स्वागत करता हूं दोस्तों आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि भारत में इंडिया में दोस्तों गैलेक्सी S21 लॉन्च हो चुका है नहीं, या कब से बुकिंग शुरू होगी और दोस्तों यूजर्स को क्या क्या फायदा मिलेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको पूरा डिटेल में बताएंगे। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल होने वाली है। तो दोस्तों वीडियो को ध्यान से और पूरा देखें। दोस्तों वीडियो को लाइक करें और अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑल पर सेलेक्ट करें, जिससे हमारी सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों आप मुझे इंस्टाग्राम पर ही फॉलो कर सकते हैं, लिंक के नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखिए। तो चलिए दोस्तों आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों साउथ कोरियन टेक कंपनी सैमसंग ने भारत में अपने अगले गैलेक्सी फ्लिप 6 के लिए ऑर्डर लेने शुरू कर दिए हैं। सैमसंग के मुताबिक भारतीय कस्टमर्स 2000 रुपए टोकन अमाउंट देकर सैमसंग का अपकमिंग फ्लैगशिप बुक कर सकते हैं। सैमसंग ने कहा है कि आने वाले सैमसंग के फ्लैगशिप को सैमसंग इंडिया ई स्टोर और सैमसंग शॉप ऐप के जरिए बुक कर सकते हैं। प्री रिजर्वेशन करने वाले कस्टमर्स को नेक्स्ट गैलेक्सी VIP पास मिलेगा। डिवाइस प्री बुक करने के लिए दिए गए 2000 रुपए फोन खरीदते समय फोन की कीमत से कम कर दिए जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, जो कस्टमर गैलेक्सी फ्लैगशिप यानी गैलेक्सी S21 के लिए प्री बुकिंग कराएंगे उन्हें 3849 रुपए के वैल्यू वाला कवर फ्री दिया जाएगा। सैमसंग के मुताबिक गैलेक्सी फ्लैगशिप के लिए प्री बुकिंग 14 जनवरी तक होगी। और गौरव तले यह कि सैमसंग अपने अगले फ्लैगशिप स्मार्टफोन लॉन्च करने की तैयारी कर चुकी है। कंपनी ने कई टीजर जारी किए हैं। गैलेक्सी S21 सीरीज की तस्वीरें और स्पेसिफिकेशन भी लीक कर चुके हैं, जिससे ये आइडिया मिल चुका है कि इस स्मार्टफोन में क्या खास होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, गैलेक्सी S21 के डिजाइन में भी गैलेक्सी S20 के मुकाबले बदलाव देखने को मिलेगा। खासतौर पर गैलेक्सी S21 सीरीज का कैमरा मॉड्यूल काफी लग रहा है और इस बार इसमें नए सेंसर भी देखने को मिलेंगे। प्रोसेसर की बात करें तो गैलेक्सी S21 सीरीज में क्वेलम स्नैपड्रैगन 888 दिया जाएगा, लेकिन कंपनी भारत में अपने फ्लैगशिप को इन हाउस एक्नो प्रोसेसर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये थी पूरी खबर। S21 फोन भारत में इंडिया में लॉन्च होने वाला है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें और अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑल पर सेलेक्ट करें, जिससे हमारी सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों आप मुझे इंस्टाग्राम पर ही फॉलो कर सकते हैं, लिंक के नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखिए। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो में दोस्तों। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।